Welcome students, myself Akshay Kumar Srivastava. This is my new video of class 4th and your chapter is chapter 7, Introduction to the Internet. Okay students, so we start and first we start, I will show you your computer lab students, okay, I think all of you miss it, okay, so please watch that computer lab is waiting for you, okay, that computer lab is waiting for your shout and for your happiness, okay, look it. This is your computer lab, okay students, that is backend, all that systems are backend and this is the computer lab. So I miss you all, okay, that the situations will just the we were waiting for that ki situation thodi achhi ho fir hum log classes mein aur lab mein mile, okay students. So we start my my new video and the chapter is chapter 7, Introduction to the Computer, okay. So what is the internet? So when two or more computers are connected with each other, it forms a computer network. When we connect two or more computers to each other and it forms a computer network. What is a network? A network is a combination of various types of computers connected to each other. When we connect 1, 2, 3, 4, 5, many of the computers together and it forms a network and this is known as a computer network. So internet is also a kind of computer network. Internet is also a kind of computer network. It is in fact the biggest network that connects millions of computers and smaller computers networks across all over the world together. Okay, so what is an internet? An internet is a kind of computer network which connects millions of computers together all over the world. There is some graphical representation. This is the world and this is USA computer, India's computer, China's, Japan's, every countries are connected. So it is internet is a global network of computers. What is this? Internet is a global network of computers. And internet hai kya? To internet ek bahut bada computer network hai jisme lakhon karodon computers kya hote hain? Puri duniya ke lakhon karodon computers aapas mein jude hote hain. So what is written in your book? The internet is also a kind of computer network. It is in fact the biggest network that connects millions of computers and smaller computer networks across the world together. So all over the world, millions of computers are connected to each other and this network is known as the internet. So what is the internet? One thing is also, students, I will tell you, internet. Internet is a three word, inter plus net. Inter means international network. It is also called international network. Inter for international and net for network. Yani ek aisa network jo puri duniya mein phaila hai, isko hum log bolte hain internet. Okay? Uses of internet. I think most of you also have a knowledge what are the uses of internet. Today the internet has become an integral part of our life. It is just a daily routine. We have used internet every time, everywhere. Okay, students. So people use the internet to do their day-to-day task. What is written here? People use the internet to do their day-to-day task. Let us learn about some important uses of the internet. तो हम लोग इंटरनेट के कुछ यूजेस पढ़ते हैं यहाँ पे. व्हाट इज दैट? न्यूज़ एंड इन्फॉर्मेशन, सेंडिंग एंड रिसीविंग मेल्स, इंटरटेनमेंट, म्यूजिक एंड गेम्स, ऑनलाइन शॉपिंग, ट्रैवल एंड टूरिज्म, सोशल मीडिया. तो वेरियस. तो फर्स्ट टॉपिक इज न्यूज़ एंड इन्फॉर्मेशन. इंटरनेट से हमको तरह तरह की जानकारी मिलती है, तरह तरह की सूचनाएँ हम एक जगह से दूसरे जगह भेज सकते हैं. इंटरनेट इज़ एन ओशियन ऑफ इन्फॉर्मेशन. व्हाट इज रिटन हियर? इंटरनेट इज़ एन ओशियन ऑफ इन्फॉर्मेशन. यानी एक तरह से ये समुद्र का सागर है जहाँ पर सारी सूचनाएँ, सारे इन्फॉर्मेशन स्टोर हैं. इट हैज़ इन्फॉर्मेशन ऑन वेरियस टॉपिक्स सच एज एजुकेशन, पॉलिटिक्स, स्पोर्ट्स, ट्रेनिंग, इंटरटेनमेंट एक्सेट्रा. इसमें हर तरह की इन्फॉर्मेशन है, जैसे ट्रेनिंग का, एजुकेशन का, पॉलिटिक्स का, स्पोर्ट्स का, साइंस, किसी भी फील्ड की कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए वो आप इंटरनेट से ईजिली ले सकते हैं. वी कैन एक्सेस दिस इन्फॉर्मेशन ऑन आवर कंप्यूटर एनी टाइम फ्रॉम एनी वेयर अराउंड द वर्ल्ड. आप कहीं पे भी रहिए दुनिया के किसी भी कोने में, आप आसानी से इंटरनेट के जरिए उस इन्फॉर्मेशन को कैरी कर सकते हैं. इस इन्फॉर्मेशन को आपको चाहिए तो यू कैन एक्सेस दिस इन्फॉर्मेशन ऑन योर कंप्यूटर एनी वेयर एंड एनी टाइम
around the world. And now next is the sending and receiving mails. It is a very important feature, email. Internet allows us to send and receive messages in the form of mails called email. Email, full form of email is electronic mail. Electronic mail के जरिए हम मैसेज को लिख के भेज सकते हैं और किसी की भी मैसेज हमारे पास, जैसे हम लोग WhatsApp के जरिए मैसेज लिखते भेजते हैं तो वो तो चैटिंग हो गया, इसी तरह से अगर आप मैसेज लिख के किसी को भेजना चाहें तो ईमेल एड्रेस होता है, उस ईमेल एड्रेस के जरिए हम लोग मैसेजेस को लिख के सेंड एंड रिसीव. वी कैन ऑल्सो सेंड डॉक्यूमेंट सच एज वर्ड फाइल्स, PDF, फोटोज, ऑडियो क्लिप्स, वीडियो क्लिप्स अलॉन्ग द ईमेल. इसके साथ कोई भी अटैचमेंट में कोई फाइल है, सम वीडियो, सम मूवीज, यू कैन सेंड इट. इंटरटेनमेंट, इंटरटेनमेंट हैज बिकम द सोर्स ऑफ, इंटरनेट हैज़ बिकम द सोर्स ऑफ इंटरटेनमेंट फॉर पीपल दोज डेज. इट अलाउज अस टू वॉच मूवीज एंड वीडियो सॉन्ग्स ऑनलाइन, लिसन टू म्यूजिक, प्ले गेम्स एंड डू मेनी मोर थिंग्स. इसमें इंटरनेट, इंटरटेनमेंट का भी बहुत बड़ा रोल है. इंटरनेट से हम इंटरटेनमेंट यूज़ कर सकते हैं, तरह तरह के गेम्स, म्यूजिक, सॉन्ग्स, वीडियोज़ आसानी से आप डाउनलोड करिए, खेलिए, जो भी करना आप इजिली इंटरनेट से घर बैठे कर सकते हैं. ऑनलाइन शॉपिंग वेरी पॉपुलर. इंटरनेट अलाउज अस टू परचेज वेरियस आइटम्स सच एज क्लोथ्स, वॉचेस, शूज, बुक्स, होम यूटेंसिल्स, मोबाइल फोन्स, लैपटॉप्स एक्सेट्रा एट द कम्फर्ट ऑफ आवर होम. हमें दुकान जाने की भी ज़रूरत नहीं है, ईजिली हम मोबाइल से अपने ऑनलाइन उसको ऑर्डर कर सकते हैं. जो भी चीज़ें हमें अच्छी लगी उसका भी प्राइस हमारे पास रहता है, सारी चीज़ें दी रहती, कौन से ब्रांड के कौन से आपको चीज़ें खरीदनी. ईजिली यू हैव टू सेलेक्ट द ब्रांड, सेलेक्ट द प्राइस एंड ईजिली यू हैव टू ऑर्डर एंड आफ्टर 2-3-4 डेज दैट आइटम विल सेंड टू योर होम बाई द कंपनी. वो कंपनी आपके घर पर उस चीज़ों को भेज देगी. ट्रेवल एंड टूरिज्म, इंटरनेट अलाउज अस टू बुक ऑनलाइन टिकट्स ऑफ ट्रेन्स, फ्लाइट्स, बसेज एक्सेट्रा. थ्रू इंटरनेट यू कैन ऑल्सो बुक टिकट्स ऑफ ट्रेन, फ्लाइट एंड बसेज. वी कैन ऑल्सो चेक शेड्यूल्स एंड बी अपडेटेड अबाउट द करेंट स्टेटस ऑफ ट्रेन्स एंड फ्लाइट्स. और शेड्यूल्स की कब कौन सी ट्रेन आने वाली है, कब हमारी ट्रेन आएगी, कब जाएगी, कब फ्लाइट आ रही है, उसकी स्टेटस का है, कहाँ पर पहुँची है, कितनी लेट है. इफ़ यू वॉन्ट टू एनी थिंग दैन ईजिली यू कैन एक्सेस ऑल दैट इन्फॉर्मेशन अबाउट ट्रेवलिंग एंड टूरिज्म. सोशल मीडिया ऑल्सो, इंटरनेट अलाउज अस टू कीप इन टच विथ आवर फ्रेंड्स, क्लासमेट्स एंड रिलेटिव थ्रू सोशल मीडिया सच एज फेसबुक एंड ट्विटर एंड व्हाट्सएप. तो दीज आर द सोशल मीडिया थ्रू विच वी कैन सेंड आवर, इफ एनी कोई हमारा दोस्त हमसे बिछड़ गया काफ़ी दिनों के बाद, हम पढ़ाई किए, हम कहीं अलग हो गए, हम उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो फेसबुक या ट्विटर पे हम उसका नेम टाइप करके उसको सर्च कर सकते हैं और फिर उससे हम कनेक्ट हो सकते हैं. तो ईजिली सोशल मीडिया ऑल्सो हेल्प्स टू कनेक्ट टू द पीपल विद आवर फ्रेंड्स, विद आवर क्लासमेट्स, विद आवर रिलेटिव्स. ओके स्टूडेंट्स, एंड वन थिंग इज दैट, डू यू नो सेंडिंग एंड रिसीविंग मैसेजेस इंस्टेंटली इन रियल टाइम इज़ कॉल्ड चैटिंग. जैसे WhatsApp पे हम मैसेज भेजते हैं, एक को भेजा फिर आया, फिर भेजा फिर आया, तो रियल टाइम लगातार हम मैसेज भेजते और रिसीव करते हैं, दिस इज नोन एज अ चैटिंग. WhatsApp इज अ मोबाइल ऐप दैट पीपल यूज टू चैट विथ ईच अदर. WhatsApp एक मोबाइल ऐप है जिससे पीपल्स आसानी से एक दूसरे से चैटिंग के जरिए मैसेजेस कर सकते हैं. तो दिस इज़ द टॉपिक्स टूडे. आई विल कवर व्हाट इज़ द इंटरनेट एंड व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ इंटरनेट. तो इंटरनेट, वन टाइम आई ऑल्सो टेल यू, इंटरनेट इज़ द बिगेस्ट नेटवर्क अमंग ऑल ओवर द वर्ल्ड इन विच मिलियंस ऑफ कंप्यूटर्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर एंड थ्रू दिस वी कैन सेंड एंड रिसीव मेल्स. वी यूज़ इंटरनेट इन इंटरटेनमेंट, इन ऑनलाइन शॉपिंग, इन ट्रेवलिंग, इन सोशल मीडिया, इन न्यूज़ एंड इन्फॉर्मेशन. ओके स्टूडेंट्स, आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड दैट इज़ वीडियो इज़ ओवर फॉर टूडे. थैंक यू. Have a nice day.